दोस्तों अब आप जिस पक्षी को देख रहे हैं उस पक्षी के दर्शन बड़े ही दुर्लभ है। जूनियन गिरिप नाम के इस पक्षी को फ्लाइट लिस्ट गिरिप भी कहा जाता है। काले और सफेद रंग के साथ लाल आंखों में इस पक्षी को आसानी से पहचाना जा सकता है, लेकिन इस पक्षी के दर्शन मिल पाना काफी दुर्लभ है। इस पक्षी को देखना कितना दुर्लभ है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा ही सकते हैं कि इस पक्षी की आबादी इस पूरी दुनिया में 250 से भी कम बची है। ज्यादातर पश्चिम मध्य पेरू की जूनियन लेक में पाए जाने वाले जूनियन गिरिप लेक्स में रहना पसंद करते हैं और समुद्र किनारे कम ही मिलते हैं। जूनियन गिरिप की इस दुर्लभ प्रजाति को बचाने के लिए सरकार विशेष रूप से इस जूनियन झील में कई तरह के प्रोग्राम्स भी चलाती रहती है। इसके अलावा इस झील में शिकार करना और मछली पकड़ने पर भी रोक है ताकि दुर्लभ प्रजाति के इस दुर्लभ जीव को विलुप्त होने से बचाया जा सके। तो दोस्तों एक लाइक का बटन इस प्यारे से पक्षी के लिए जरूर कर दीजिएगा और एक आपका सपोर्ट ताकि ये पक्षी विलुप्त होने से बच जाए। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।